नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जतिन आहूजा। आप देख रहे हैं अनबॉक्स सर्कल। इस वीक मैं आपके लिए लेके आया हूं गोडॉक्स का एक्सटर्नल फ्लैश। अगर आप बिगनर फोटोग्राफर हैं या फिर लो लाइट सिचुएशन में आपको एक्सटर्नल फ्लैश की कमी खलती है तो ये आपके लिए एक बेहतरीन ऑप्शन हो सकता है। तो इस वीडियो में मैं आज अनबॉक्स करके दिखाऊंगा गोडॉक्स के एक्सटर्नल फ्लैश की। साथ ही साथ बात करेंगे इसके साथ में आने वाली कौन कौन सी एक्सेसरीज हैं। इसके अलावा मैं इसका एक दूसरा वीडियो भी बनाऊंगा, उसमें हम पूरी डिटेल में बात करेंगे इसके मैनुअल यूजेस के बारे में। तो फटाफट अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। मैं हूं जतिन आहूजा, आप देख रहे हैं अनबॉक्स सर्कल। चलिए शुरू करते हैं। तो ये है वो एक्सटर्नल फ्लैश गोडॉक्स का जो मैंने 6,500 रुपये में फ्लिपकार्ट से परचेज़ किया था और अमेज़ॉन में इसकी कीमत 7,000 से 7,500 रुपये के बीच में है। और आपको बता दूं इसका जो मॉडल नंबर है वो यहाँ पे आपको देख सकते हैं। मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप मॉडल नंबर देख सकते हैं गोडॉक्स का TT685C, यानी कि ये कैनन यूज़र्स के लिए है। और अगर आप निकॉन यूज़र हैं तो वहाँ पे आपको देखना होगा मॉडल नंबर जो होगा उसका TT685N होगा। इसी तरह सोनी यूज़र्स के लिए अलग होगा, फ्यूजी DSLRs के लिए अलग होगा और पैनासोनिक वगैरह जो DSLRs आते हैं उनके लिए अलग कैमरा फ्लैश होगा। तो ये आपको ध्यान देना होगा। और कीमत की बात की जाए तो एक बार आप अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट के बीच में आप कंपेयर करके देख सकते हैं कहाँ पे चीप सस्ता पड़ रहा है ये एक्सटर्नल फ्लैश। तो आप कीमत वहाँ पे अपने हिसाब से दे सकते हैं। और मैंने अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप वहाँ पे चाहे तो चेक कर सकते हैं। तो चलिए इसे फटाफट ओपन करते हैं। और एक बात बता दूं, अगर आप इसे EMIs पे भी ख़रीदना चाहते हैं तो ये इसकी कीमत में आप ये भी परचेज़ कर सकते हैं। अगर आप EMIs पे इसे परचेज़ करना चाहते हैं तो उसका भी ऑप्शन आपको फ्लिपकार्ट अमेज़ॉन पे मिल जाएगा। तो ये हमारा कुछ इस तरह का कैमरा फ्लैश दिखता है। यहाँ पे हम इसको निकाल देते हैं, बॉक्स को देख देते हैं। यहाँ पे पूरी तरह से खाली हो चुका है, साइड में रख देते हैं। तो ये था हमारा है वो गोडॉक्स का फ्लैश। आप यहाँ पे देख सकते हैं बॉक्स के ऊपर लिखा है गोडॉक्स इंडिया। 1 साल की वारंटी ऑफिशियल मिल जाती है। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा गोडॉक्स प्रोडक्ट्स के, और यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, रजिस्टर्ड कराना पड़ेगा, तभी आपकी जो वारंटी है वो चालू हो पाएगी। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो वेबसाइट का लिंक दे रखा है यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे आपको रजिस्टर्ड कराना पड़ेगा तो आपकी जो वारंटी है वो चालू हो जाएगी। यहाँ बॉक्स के ऊपर आप देख सकते हैं थिंकलाइट TTL कैमरा फ्लैश। ये TTL फ्लैश है, साथ ही साथ इसमें आपको TTL2 भी मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पे आपको 2.4 GHz का वायरलेस ट्रांसमिशन मिल जाता है। वहीं पे आपको हाई सिंक स्पीड, इससे आप फ़ोटो कैप्चर कर पाएंगे। अब यहाँ पे बॉक्स के साइड में आएंगे तो आपको काफ़ी इसकी स्पेसिफिकेशंस देखने को मिलेंगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं ETTL2 हाई स्पीड सिंक, यहाँ पे कुछ 2.4 GHz वगैरह वगैरह आपको सॉल मास्टर वगैरह आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे बॉक्स के बैक साइड पे आएंगे तो आप देख पाएंगे जो आपका मेन कैमरा फ्लैश है किस तरह का दिखता है। तो ये कुछ इस तरह से आप देख पाएंगे इसका जो एक्चुअल इमेज है वो कैसे दिखती है। यहाँ पर देख सकते हैं चाइनीज़ कंपनी है गोडॉक्स, तो यहाँ पे चाइनीज़ लैंग्वेज में लिखा हुआ है और यहाँ पे आपको इंग्लिश में
थिंक लाइट TTL कैमरा फ्लैश TTL 685C, यानी ये कैनन यूजर्स के लिए है। अब राइट साइड पे आएंगे तो यहाँ पे आप देख पाएंगे जो इसकी कीमत दी है वो दी गई है 8,590 रुपये। तो ये जो इसकी कीमत है MRP वो है 8,590 रुपये। तो चलिए इसको बॉक्स ओपन करते हैं। तो यहाँ ओपन करते हैं तो सबसे पहले हमें दिखाई पड़ता है एक मैनुअल गाइड, कैसे हम अपने फ्लैश को यूज़ करेंगे। यहाँ पे तो इंग्लिश और चाइनीज़ लैंग्वेज में दिया हुआ है, इसे हम साइड में रख देते हैं। इसके अलावा हमारा जो मेन फ्लैश है वो हमें साथ मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पे आपको एक वारंटी गोडॉक्स कार्ड मिल जाता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसे भी हम साइड में रख देते हैं। अब जो हमारा एक्चुअल फ्लैश है उसे ओपन करते हैं। जो इसकी पाउचिंग की आप देख सकते हैं, क्वालिटी काफ़ी डिसेंट है। मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत बेहतरीन है, पर काफ़ी हद तक डिसेंट क्वालिटी मिलती है। तो फ्लैश को यहाँ पे हम ओपन करेंगे। ये देख सकते हैं, ये हमारा कैमरा फ्लैश है। साथ ही साथ देखते हैं इसके साथ हमें क्या मिलता है। इसके साथ एक ये ट्राइपॉड माउंट मिल जाता है, ये आप देख सकते हैं ट्राइपॉड माउंट मिलता है। इसके अलावा यहाँ पे आप ट्राइपॉड पे इसको अटैच करना है, ये आप कैमरे को माउंट करने के लिए कुछ इस तरह से इसका यूज़ कर सकते हैं। तो ये है TTL फ्लैश। और इसको चालू करने के लिए आपको एक चीज़ मैं और बता दूं, आपको AA साइज बैटरी परचेज करनी पड़ेगी। 4 AA बैटरी लगेंगी इसको चालू करने के लिए, जो 400 रुपये में 450 रुपये में आपको इस ब्रांड की ENV की आपको ब्रांड की मिल जाएंगे। 450 में विद चार्जर के साथ मिल जाएंगी बैटरीज जो चार्जेबल हैं, इसे आप चार्ज कर सकते हैं। इसकी कीमत भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने सिर्फ लोकल मार्केट से परचेज़ किया है 450 रुपये में। तो आपको उसके साथ इसे चालू करने के लिए चार AA बैटरीज की ज़रूरत पड़ेगी। तो हम पहले ये बैटरीज को निकाल लेते हैं। और यहाँ पे आप आएंगे जो लेफ़्ट साइड में, तो ये कंपार्टमेंट मिलेगा जिसमें आपको अपनी बैटरी इंसर्ट करनी होगी। 1 2 3 और 4। जब आप बैटरी लोड कर देंगे इसमें तो ये फ्लैश रेडी हो जाएगा। तो ये है, इंसर्ट करने के बाद आप इसे रेडी कर सकते हैं। अब हम अगले वीडियो में मिलेंगे और बात करेंगे इसके मैनुअल यूजेस के बारे में। तो ये थी आज की अनबॉक्सिंग गोडॉक्स का TTL 685C मॉडल, जो मैंने 6,500 रुपये में फ्लिपकार्ट से परचेज़ किया था। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट का दोनों के लिंक मिल जाएंगे आपको। और मिलते हैं हम अगले वीडियो में, बात करेंगे इसके मैनुअल यूजेस की। वीडियो पसंद आया तो नीचे लाइक बटन को प्रेस करें, साथ ही साथ
शेयर करें, और कमेंट सेक्शन में अगर इस फ्लैश के बारे में और कुछ जानकारी चाहते हैं तो हमसे पूछ सकते हैं। बाकी हम आपको पूरी मैनुअल इसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। साथ ही साथ अगर आप नए हैं तो प्लीज़ नीचे सब्सक्राइब बटन को दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।